ଓକେ ଦେଖ, ଆମେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପଢ଼ିଥିଲେ କାହା ବିଷୟରେ ପାଠ, ନା ହ୍ୱାଟ୍ ଆର୍ ଡିବାଇ ଫୋର୍ସ, ହ୍ୱାଟ୍ ଆର୍ କି ସମ୍ ଫୋର୍ସ, ଆୟନ୍ ଡାଇପୋଲ୍ ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ୍, ତିନିଟା ପଢ଼ିଥିଲେ। ଆଉ ଫୋର୍ଥରେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ତମର ଇଣ୍ଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଡାଇପୋଲ୍, ଇଣ୍ଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଡାଇପୋଲ୍ ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ୍, ଅର୍ ଯେଉଁଟାକୁ ଆମେ କହନ୍ତି ଲଣ୍ଡନ୍ ଫୋର୍ସ, ଅର୍ ତାକୁ କହନ୍ତି ଭାଣ୍ଡରୱାଲ୍ସ ଫୋର୍ସ, ହଁ ନା ନାହିଁ? ଓକେ, ଏହାକୁ କ'ଣ କହନ୍ତି? ଭାଣ୍ଡରୱାଲ୍ସ ଫୋର୍ସ। କ୍ଲିଅର? ଆଚ୍ଛା, ବର୍ତ୍ତମାନ କଥା ହେଲା, ଆମେ ଏଇଟା ବିଷୟରେ ବି ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବାକୁ ଯାଉଛେ ଏଇଟା ଥିଓରିଟା କ'ଣ ସେଇ ଯାଏଁ ପଢ଼ିଛେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ପଢ଼ିବାକୁ ଯାଉଛେ ୟାର ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ସ ଆଫେକ୍ଟିଂ, ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ସ ଆଫେକ୍ଟିଂ କ'ଣ ଲଣ୍ଡନ ଫୋର୍ସ। କ'ଣ କହିଲି? ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ସ ଆଫେକ୍ଟିଂ ଲଣ୍ଡନ ଫୋର୍ସ, ଏଇଟା ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବାକୁ ଯାଉଛେ ଯେ କେଉଁ କେଉଁ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଉପରେ ଲଣ୍ଡନ ଫୋର୍ସଟା ଆମର ଡିପେଣ୍ଡ କରେ, ହେଲା। ସେଇଥିରେ ସବୁଠୁ ଫାଷ୍ଟ ଫ୍ୟାକ୍ଟରରେ ତମର ଅଛି ଆଟମିକ ଅର୍ ମଲିକୁଲାର ସାଇଜ, ହେଲା। ତ ସେ କହିଲା, କ'ଣ କହୁଛି ପାଠ କହୁଛି, ଯେ ଇଫ୍, ବା ଏମିତି ଡାଇରେକ୍ଟ ଲେଖିପାରିବା, ଗ୍ରେଟର ଦ ସାଇଜ ଅଫ୍ ଆଟମ୍ ଅର୍ ମଲିକୁଲ, ଏ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକ ଏଇଭଳିଆ ଫ୍ୟାକ୍ଟରରେ ଏଇ ଫାଷ୍ଟ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟଟା ହିଁ ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ହେଲା, ଯେ ଏଇ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟଟା ହିଁ ତମକୁ ଜଣେଇବ ଯେ ମାନେ ସେ ଜିନିଷଟାର ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସଟା କ'ଣ। ମଲିକୁଲ, ଗ୍ରେଟର ଦ ସାଇଜ ଅଫ୍ ଆଟମ୍ ଅର୍ ମଲିକୁଲ ମୋର୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ଡ, ମୋର୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ଡ, ହେଲା, ଇଜ୍ ଦ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କ୍ଲାଉଡ଼। ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କ୍ଲାଉଡ଼ଟା କ'ଣ ହେଇଥିବ, ସେତେ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ହେଇଥିବ, ହେଲା, ମୋର୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ହେଇଥିବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆଚ୍ଛା, ଯଦି ଏଇଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କ୍ଲାଉଡ଼ଟା ସେତେ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ହେଲା, ତାହେଲେ ଆମର ଫାଇଦା କ'ଣ, ଇଜିଅର୍, ଇଜିଅର୍ ଇଜ୍ ଦ ଫର୍ମେସନ୍ ଅଫ୍, ବୁଝେଇଦେବି, ଫର୍ମେସନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଡାଇପୋଲ୍ ଆଣ୍ଡ ମୋର୍ ଇଜ୍ ଦ କ'ଣ ଲଣ୍ଡନ ଫୋର୍ସ। ଓକେ, ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଜିନିଷଟା କେମିତି ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ ହେଉଛି, ଦେଖ, ସପୋଜ୍ ତମେ ଗୋଟେ ନେଇଛ ଫ୍ଲୋରିନ୍ ଆଟମ୍, ତାର ଏଇଟା ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ୍, ଏଇଟା ହେଲା ଆଟମ୍ଟା। ଓକେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଠି ଗୋଟେ ଆୟୋଡ଼ିନ୍ ଆଟମ୍ ନେଇଛ, ତ ଆୟୋଡ଼ିନ୍ର ସାଇଜ୍ଟା ଫ୍ଲୋରିନ୍ଠୁ ଖୁବ୍ ଅଧିକ, ହଁ ନା ନାହିଁ? ତା ମାନେ ଦେଖିଲ, ଏଇଠୁ ଏତିକି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନ୍ୟୁକ୍ଲିଅର୍ ଆଟ୍ରାକ୍ସନ୍ଟା କ'ଣ ଥିବ, ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ନ୍ୟୁକ୍ଲିଅର୍ ଆଟ୍ରାକ୍ସନ୍, ହଁ ନା ନାହିଁ? ଓକେ, ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ପାଇଲ, ଯେ ଅଳ୍ପ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସରେ ଥିବା ଯୋଗୁଁ ନ୍ୟୁକ୍ଲିଅର୍ ଆଟ୍ରାକ୍ସନ୍ଟା କ'ଣ ଅଛି, ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଅଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଚିନ୍ତା କର, ତମ ପାଖରେ ସପୋଜ୍ ଗୋଟେ ଲୋକ ମେଣ୍ଢା ଚରଉଛି, ତା ମେଣ୍ଢା ତକ ଯଦି ଏମିତି ଛୋଟିଆ ଜାଗା ଭିତରେ ଏମିତି ମେଣ୍ଢା ତକ ଥିବେ, ସେ ତାଙ୍କୁ ଜଗିବା ସୁବିଧା, ହଁ ନା ନାହିଁ? କିନ୍ତୁ ଯଦି ଗୋଟେ ବଡ଼ ଜାଗାରେ ମେଣ୍ଢା ଗୁଡ଼ାକ ଥିବେ, କିଏ କୁଆଡ଼େ ପଳେଇବେ, ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରକୁ ପଳେଇଲେ, ତମେ କେମିତି ଖୋଜିପାରିବ, କେବେ ଜଣେ ଖୋଜିପାରିବନି। ତ ଏଇଠି ବି ସେଇଆ ହୁଏ, ଛୋଟ ଜାଗାରେ ସବୁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଅଛି, ତ ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ୍ଟା ତାକୁ ଟାଣିକି ଧରିଥିବ, ହେଲା। ତ ଏଇ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କ୍ଲାଉଡ଼ଟା ଡିଷ୍ଟର୍ବ ହେଇପାରିବନି, ଯିଏ ପୁରା ସିଷ୍ଟମେଟିକ ଅଛି ତାକୁ ଡିଷ୍ଟର୍ବ କରିବା ଭାରି କଷ୍ଟ, ହେଲା। କିନ୍ତୁ ଏଇ କେସ୍ରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଅଧିକ, ଲେସ୍ କ'ଣ ଥିବ, ତମର ଲେସ୍
न्यूक्लियर चार आट्राक्शन हाँ ना न्यूक्लियर आट्राक्शन टा कौन अच्छे कम अच्छे जदि न्यूक्लियर आट्राक्शन कम अच्छे पुणी ये जो वार्ड टा लिखी मोर डिफ्यूज या मैंने हूँ गोटे बड़ स्पेस रे बेसी जगार इलेक्ट्रॉन टा अच्छे हाँ ना इलेक्ट्रॉन क्लाउड टा बड़ जगार अच्छे तो से इजिली डिस्टर्ब हो पार जड़े गोटे बड़ बेड्रे शोई से गोड़ हाथ लंबे कि जुआडे इच्छा गोड़ हाथ बढ़े आराम से शोपर किंतु से ही सेम बेड्रे चारज शे कौन से फ्रीली शोपर ना तो सेठी डिस्टर्ब होकर शोबाटा कष्ट किंतु एठी आराम से गड़ी तड़ी से शोपर है तो ये जिनसटा जे जेते बड़ साइज हबो इलेक्ट्रॉन क्लाउड टा सेते डिस्टर्ब हो पार जेते डिस्टर्ब हबो जेते डिस्टर्ब हबो आमे ताको कौन कही परिवा ना या कि एठी इजिली डाइपोल माने एपटु धर इलेक्ट्रॉन गुड़ाक सब एपट को पलैबे है तो से कौन हो गोटे पटे एमती पॉजिटिव गोटे पटे नेगेटिव इजिली इंड्यूस्ड डाइपोल तैयारी हो हाँ ना ना ओके इंड्यूस डाइपोल तैयारी हो गला तो वर्तमान कथा हला इंड्यूस डाइपोल इजिली कौथे हो लार्ज साइज रे ताहले आमर बेसी भांड्रोल्स फोर्स टा कौटी रही जोटी लार्ज साइज अच्छे तो यार गोटे क्वेश्चन पड़े सब बड़े जे व्हाई फैक्टर रु एमती क्वेश्चन पड़े व्हाई एफ टू एंड सी एल टू आर गैसेस बट बी आर टू इज लिक्विड एंड आई टू इज सॉलिड एट रूम टेम्परेचर तो देख एथरे सेठो आमे कौन पाउचे ना एया पाउच जे बर्तमान देख एथरे आमे कही परिबा जे एफ टू एंड सी एल टू आर स्मॉलर इन साइज ओके इलेक्ट्रॉन क्लाउड इज लेस डिफ्यूज्ड हाँ ना नहीं इलेक्ट्रॉन क्लाउड टा लेस डिफ्यूज अच्छे जदि लेस डिफ्यूज अच्छे इंड्यूस्ड डाइपोल फॉर्मेशन इज डिफिकल्ट ओके सो अट्रैक्शन बिटवीन बा भांड्रोवाल्स फोर्स बा लंडन फोर्स जहाँ लिख भांडरवाल्स फोर्स इज लेस बिटवीन देम लेस बिटवीन देम ओके जदि लेस बिटवीन देम हैला ताहले से माने कौन हिजबे मॉलिक्यूल्स आवर मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल भितरे फोर्सटा कौन लेस ताहले मॉलिक्यूल्स आर आवे फ्रॉम इच अदर हाँ ना सो कौन है दे आर गैसेस जदि मॉलिक्यूल गुड़ाक दूर को दूर को रही से कौन है गले गैसेस बट इन ब्रोमीन साइज इंक्रीजेस है तो कौन है इलेक्ट्रॉन क्लाउड इज मोर डिफ्यूज्ड इंड्यूस्ड इंड्यूस्ड डाइपोल इज क्रिएटेड मोर इजिली हवा सो
आट्राक्शन बिटवीन मॉलिक्यूल्स मुई गोटे आंसर लिखिली बाकी गुड़ा केवल क्वेश्चन कहबी बुझेदेवी है लिखा दायित्व तुम बिटवीन बिटवीन मॉलिक्यूल्स इनक्रीजेस एंड इट इज लिक्विड एमती तुमको लिखा को पड़ो पूरा एगुड़ाक सब सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है इन आई टू साइज इज एटॉमिक साइज इज कौन मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन क्लाउड इज मोस्ट डिफ्यूज्ड सबुठ बेसी कौन है डिफ्यूज्ड है सो इंड्यूस्ड डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल फॉर्मेशन इज इजियर ओके वैंडरवाल्स फोर्स इज मैक्सिमम ड्यू टू लार्ज सरफेस एरिया सो मॉलिक्यूल्स आर कौन है मॉलिक्यूल्स आर एसोसिएटेड मॉलिक्यूल्स आर एसोसिएटेड यदि एसोसिएटेड है तहले तांको आमे कौन कहिबा इट इज सॉलिड ओके जानी हला अच्छा बर्तमान देख एटा फर्स्ट फैक्टर गला या पर केवल फैक्टर कहबी क्वेश्चन कहबी एक्सप्लेनेशन तुम कम बुझेदेवी बुझेदेवी है सेकेंड फैक्टरटा हूँ मॉलिक्यूलर वेट कौन कहली मॉलिक्यूलर वेट अच्छा आउ टिके पूर्वर जस्ट तुम पढ़ीच कौन ना जदि आटोमिक साइज अधिक हुए ता आटोमिक नंबर भी अधिक जार आटोमिक नंबर अधिक ता मॉलिक्यूलर मासटा कौन होते अधिक ताले मु उल्टा पटे लिखिपरि कि एया ग्रेटर द मॉलिक्यूलर वेट ग्रेटर द मॉलिक्यूलर वेट मोर इज द मॉलिक्यूलर साइज ना मॉलिक्यूलर साइज टा कौन है मोर है मॉलिक्यूलर साइज जदि मोर हुए ताहले आमे कौन कहीपर सरफेस एरिया इज मोर सरफेस एरिया इज मोर जदि सरफेस एरिया टा अधिक हैला ताहले कांटेक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स कांटेक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स बा कोलिजन बिटवीन मॉलिक्यूल्स इनक्रीजेस है जिते अधिक कांटेक्ट हम सेते अधिक वैंडरवाल्स फोर्स वैंडरवाल्स फोर्स बा लंडन फोर्स इनक्रीजेस है ना नहीं तो मॉलिक्यूलर वेट सहित वैंडरवाल्स फोर्स रिलेशन कौन है प्रत्येक थे मुझे गोटे बक्स करदेवि मॉलिक्यूलर वेट इज प्रोपोर्शनल टू लंडन फोर्स और वैंडरवाल्स फोर्स ओके बुझेगा क्लियर एबे जीवा थर्ड फैक्टर को देख थर्ड फैक्टर कही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन आटम और मॉलिक्यूल कौन कहली नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन आटम और मॉलिक्यूल ठीक अच्छे ओके देखो
नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अधिक हेले कौन हुए? टिके ठीक रे चिंता कल, इन न्यूट्रल एटम देख मु कहि परबी कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज इक्वल टू एटॉमिक नंबर। हबो आमे जानिचे गोटे आटम आटमिक नंबर जहाँ था प्रोटॉन संख्या से या इलेक्ट्रॉन संख्या से या जदि से न्यूट्रल होने तो मुझे ग्रेटर द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स मोर इज द ग्रेटर द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मोर इज द कौन कहबी एटॉमिक नंबर। हम जदि एटॉमिक नंबरटा मोर हो गला देन एटॉमिक साइज अल्सो बा खाली साइज इज अल्सो लार्ज जार एटॉमिक नंबर अधिक ता साइजटा कौन हो लार्ज जार साइज लार्ज ता सरफेस एरिया कौन हो सरफेस एरिया हाई। सरफेस एरिया हाई माने कौन मोर डिफ्यूज है सब मोर डिफ्यूज न लिखिकी तुम डायरेक्टली सरफेस एरिया भी लिखिपर सरफेस एरिया माने पूरा बड़ गोलटे हेले ही सरफेस एरिया अधिक ना मोर बड़ गोल माने कौन मोर डिफ्यूज है सरफेस एरिया इज मोर जार सरफेस एरिया मोर हो तार कॉन्टैक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स कौन हो कॉन्टैक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स इज हाई जार कॉन्टैक्ट हाई हो तार वैन डेर वाल्स फोर्स कौन हो बढ़ी वैन डेर वाल्स फोर्स इज मोर। ओके बुझेला तो वर्तमान यही जो जिनसटा कहली यही आम कौन पाइले नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रोपोर्शनल टू लंडन फोर्स हाँ ना बुझेला अच्छा चल जीबा फोर्थ फैक्टरटा ये फोर्थ फैक्टरटा ऑर्गेनिक रे बहुत यूज हुए है ऑर्गेनिक रो रीजनिंग क्वेश्चन करिया पई बहुत यूज हम सेकेंड ईयर जाक बा तमे हायर स्टडी रे जते प्लस थ्री एमएससी जुआडे भी जीव से इटा बेसी यूज हम मॉलिक्युलर शेप इटा को टिके ठीक रे बुझ है ठीक रे कौन बुझ देख एटा को टिके मु आगे बुझे दे तापर लेखा पाठ को जीवा गोटे मॉलिक्युल एमती अच्छे केतटा कार्बन अच्छे देख 1 2 3 4 5 सपोज मुझे पेंटेन। ओके जड़े एमती पांचटा कार्बन बोले सीधा सीधा लिखिपारे एटा कौन स्ट्रेट लाइन मॉलिक्युलटा जड़े कह मुमती लिखी देख ल एपटे गोटे 1 2 3 4 4 कार्बन मझे गोटे पांचटा अच्छे ना तमें से कमती करमतीटा है बर्तमान यही दिज भर से कह देख कौन कह क्या भितर यहीटा जिते गोटे भेसेल नहीं थी कौन गोटे पेंटेन मॉलिक्यूल थी एमती कोटि कोटि पेंटेन मॉलिक्यूल थी हाँ ना जिते यहीटा को भेसेल नहीं थी मो पाखे कौन या गोटे थी एमती कोटि कोटि थी कौन स्टार करदे सरी बुझेगा तो कथा है एठ वैन डेर वाल्स फोर्सटा अधिक ये सेपटा कौन अच्छी लिनियर स्ट्रेट चेनटा ये कौन अच्छी ब्रांचड चेन एटा ब्रांचिंग होना ना ब्रांचड चेन। ओके तो लिनियर चेन रे आमर वैन डेर वाल्स फोर्सटा अधिक लंडन फोर्सटा अधिक ना ब्रांच चेन रे अधिक मॉलिक्युलर सेपटा से कहे है से पाठ कौन कहे आमर पाठ कहे ये सब बेले बार बार कौन लिखी आसचे
सरफेस एरिया जार अधिक हम कंटाक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल से अधिक हम तो वैन डर वाल्स फोर्सटा से अधिक हम हाँ ना तो से स्टेटमेंटा को धर देख ली सरफेस एरिया कौठ को पर्यंत पूरा यू आरंभ कर एंड पर्यंत हाँ ना तो जिते मुटा को रखी या भितर कंटाक्ट के पोर्सन होटे देख लटा गोटे मॉलिक्यूल रखिली ताखे कि पूरा ये आउ गोटे मॉलिक्यूल रखिपरि देख ल पूरा ता होल चेन टा कंटाक्ट रोच ना ना नेक्स्ट मॉलिक्यूल सहित सेमती आउ गोटे मॉलिक्यूल ये रखिपरि हाँ ना ये गदा गदा मॉलिक्यूल एमती रखिपरि तो यहाँ पूरा फुल चेन टा कंटाक्ट रोच ना ना रोच किंतु यही केसटा टी चिंता कल यहीटा जिते गोटे तुम मॉलिक्यूल अच्छी या पाख को जिते आउ गोटे मॉलिक्यूल आख ल दिजकर केवल इतक पार्ट ही कंटाक्ट को आसटा कार्बन आसु यार केतटा कार्बन सपोज मुझे तलटा को नी तलटा केतटा कार्बन रंटाक्ट आठला पांचटा कार्बन पांचटा जाक गोटे दीटा तीन टा चारा पांचटा पांचटा कार्बन रंटाक्ट आस तो कहार सरफेस एरिया अधिक यार तेणुक से बेसी कंटाक्ट आसना ना तो यही लार्ज सरफेस एरिया बुझीला पूराटा ता सरफेस नुह कि ये पूराटा ता सरफेस तेणुक यहाँ कौन हो लार्ज सरफेस एरिया यहाँ गोटे सिंपल जिनस गोटे एग्जांपल देले इजिली जापर ठीक अच्छे देख यहाँ गोटे पेपर अच्छे हाँ ना ये पेपरटार मुझे लिखुच या तले गोटे पेपर अच्छे ये पेपर दीटा को जिते टच कराऊँ से कौन हो पूरा ए प्लेन पेपर ए प्लेन टा ही यार तलपट माने ऊपर जो पेपरटा रोच सहित टच हो पूरा प्लेन टा टच हो ना ना किंतु सपोज दीटा बल ने देख तुमको दीटा बल देखा दीटा बल ठीक अच्छे ये दुटा बल जो टच होती के जगार टच होती मार्कर केवल ये गोटे पॉइंट रे हाँ ना ये गोटे पॉइंट रे टच होती जिते गोटे प्लेन सरफेस नौच से गोटे बड़ एरिया टच होना ना बुझीला तो यही दुटा जिनस सेमितिया यहाँ गोटे प्लेन पेपर तेणुक पूरा प्लेन टा टच होटा पेपर टाक कोचा करदेव गोटे एमती जो मोड़ी माड़ी की फिंगी दिखते मुड़ी मिक्सचर खाइला से भाया पिंडुला करदेव पेपर रल गोटे करदेव से बल दुटा भितर टचिंग पॉइंटा कौन हम बहुत कम है ना तो कौटी अधिक सरफेस एरिया टच है जो थे स्ट्रेट चेन अच्छे तो याप कौन लिखिली लार्ज सरफेस एरिया कंटाक्ट बिटवीन कंटाक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स इज कौन है मोर सो वैन डर वाल्स फोर्स इज मोर है तो लिनियर चेन रे कौन हो वैन डर वाल्स फोर्सटा अधिक ये कौन हो ड्यू टू ब्रांचिंग सरफेस एरिया कौन हो इजलेस हम सरफेस एरिया जब लेस है कंटाक्ट कौन हो कंटाक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स इजलेस है वैन डर वाल्स फोर्स कौन हम बुझेगा जदि वैन डर वाल्स फोर्सटा लेस हो गला ताहले आमे कही परिवार की जे आमर एथेरे कौन हो ना मॉलिक्यूल्स गुड़ाक आवे रही है ये पर्यंत जान लो क्वेश्चन एठू केमती पड़े गोटे क्वेश्चन दूची देख आंसर भी कह भी तुम ताको करिवो से पचार थिवो एमती एन पेंटेन हाज मोर बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट देन नियोपेंटेन
ठीक अच्छे फास्ट जान एन पेंटेनटा किए ना एन पेंटेनटा है यहाँ पांचटा कार्बन एक दुई तीन चार पाँच सी एस टू सी ए सी एस थ्री सी एस टू सी एस टू सी एस टू सी एस थ्री सहला नियो पेंटेनटा यहाँ मैक्सिमम ब्रांचिंग गोटे ठीक चार कार्बनटा चार्टा कार्बन सहित लगी एटा सी सी एच थ्री सी एच थ्री सी एच थ्री सी एच थ्री ओके से पचार क्वेश्चन कौन ना यार बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट हायर दैन एटा व्हाय रीजनटा ये थोड़ी कौन हो जाए दिस इज लिनियर चेन लार्ज सरफेस एरिया कॉन्टैक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स इज मोर वैंडरवाल्स फोर्स इज मोर सो मॉलिक्यूल्स आर एसोसिएटेड माने मॉलिक्यूल गुड़ाक लगि लगि रे नियर टू इच अदर लगि लगि रे भितर आट्राक्शन कौन अच्छे अधिक बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट कौन हम हाय तुम्हें बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट माने कौन कि तुम्हें मॉलिक्यूल गुड़ाक अलग कर लगिक अच्छा अलग कर अलग करने अधिक एनर्जी दरकार जदि भितर फोर्सटा अधिक हो फोर्स अधिक कौटी ये लिनियर चेन रे हाँ ना तेणुक ये लिखिहब है सेमती आम यहाँ लिखिपर एपटापाई भी ये आंसर अच्छी ना नियोपेंटेन इज ब्रांचड चेन सो सरफेस एरिया कौन हो लेस कॉन्टैक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स इज कौन ये मुझे सर्ट्रे लिखी तुम पूरा लाइन में लिख कॉन्टैक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स इज लेस वैन डर वाल्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज लेस सो मॉलिक्यूल्स आर अवे फ्रॉम इच अदर सो इट इज इजियर टू बॉइल देम सो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट इज लेस लिखी आसब है अच्छा केतरा फैक्टर कहली चारिटा ये मॉलिक्यूलर साइज रु भाया बहुत सारा क्वेश्चन पड़े ठीक अच्छे तापरे देख जाऊचे फोर्थ परे फिफ्थ फैक्टर को फिफ्थ फैक्टर अच्छे तुम्हारा टेम्परेचर वैन डर वाल्स फोर्स उपरे कौन माने इफेक्ट रही सेटा कथा देखिबा अच्छा एटा बुझिबा को हेले आमे काइनेटिक थ्योरी रु कौन जानिछे काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल्स इज प्रोपोर्शनल टू एब्सोल्यूट टेम्परेचर एटा कोठु जानिछे काइनेटिक थ्योरी रु हन नाही काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस बा थर्मोडायनामिक्स एथरु सबथरु जानिछ जे कौन काइनेटिक एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एब्सोल्यूट टेम्परेचर ता माने जदि मु टेम्परेचर बढ़ौछि ताहले काइनेटिक एनर्जी टा कौन हेथिबो इनक्रीज हेथिबो ये सर नो हला जदि काइनेटिक एनर्जी बढ़ौछि कहार ना ऑफ मॉलिक्यूल्स जदि मॉलिक्यूल एथेरे देख एमते गोटे मॉलिक्यूल गुडाए रखीछि हला जदि यार काइनेटिक एनर्जी बढ़ी जीव ये चारिआड़े बेसी स्पीड रे मूव कर जदि मूव कर से पाख को आसबे कि सब बेस टाइम आसपारे कि आसपारे कहीं से तो मूव करना पाख को आसिले भितर आट्राक्शन हम मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल भितर दूर को पलैले भितर आट्राक्शन आउ केमती हम हो पार कि तो आम एथर कौन जान लें ना टेम्परेचर बढ़े काइनेटिक एनर्जी बढ़ुच्छे काइनेटिक एनर्जी बढ़िले तुमर कौन हो जो मॉलिक्यूल मोशन बढ़ी मॉलिक्यूल मोशन हेले कॉन्टैक्ट बिटवीन मॉलिक्यूल्स कौन हो डिक्रीजेस कॉन्टैक्ट डिक्रीज हो गले वैन डर वाल्स फोर्सटा कौन हो डिक्रीज हो तो सही लिखा जे विथ इनक्रीज इन टेम्परेचर काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल्स इनक्रीजेस है जदि काइनेटिक एनर्जी इनक्रीज करिगला ताहले आमे कहि परिबा कि कौन ना मोशन इनक्रीजेस जदि मोशन इनक्रीज करिगला
मॉलिक्यूल सार इन लेस कांटेक्ट हना नहीं लेस कांटेक्ट जदि लेस कांटेक्ट रे रहिले ताहले वैंडरवाल्स फोर्स कौन है जीवो वैंडरवाल्स फोर्स डिक्रीजेस हेल जान पर अच्छा जदि ताहले एथरे जदि तुमको एमती दीटा गैस देथिबो कहथिबो n2 एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड हैज मोर स्ट्रांग बॉन्डिंग और n2 एट 100 डिग्री सेंटीग्रेड तुम कोठी कहबो बेसी बॉन्डिंग अछि एथरे कौन पाए एठी वैन डर वाल्स फोर्स टा रहिबो लो टेम्परेचर बोली मॉलिक्यूल गुडा को पाखरे थिबे आसीबो हला त सेमती प्रेशर रो इफेक्ट सिक्स्थ फैक्टर रे कोन कहिबा ना प्रेशर ए विषय रे कहिबा प्रेशर रो कोन रोल अछि वैन डर वाल्स फोर्स ऊपर अच्छा टिके देखिलो सपोज मु एठी गोटे वेसल नै छि ठीक अच्छे एठी गैस मॉलिक्यूल गुड़ाक रखी आई गोटे मु पिस्टन लगे एटा को कौन कहली पिस्टन है पिस्टन रे एटा तल को दाबिली ता माने एक्सटर्नल प्रेशर देली मु डायरेक्टली देली पी एक्सटर्नल हबो एक्सटर्नल प्रेशर देले गैसटा कौन हो जीवो चापी हो जीवो ता माने कौन है गला गैस इज कंप्रेस्ड हाँ ना नहीं जदि गैसटा कंप्रेस हैला ताहले आमे गोटे जिनस कहि परिबा कि देखिलो विथिन माने कहि परिबि एट हाई प्रेशर गैप बिटवीन मॉलिक्यूल्स डिक्रीजेस हाँ ना नहीं मॉलिक्यूल भीतर गैप टा कौन है जो डिक्रीजेस मॉलिक्यूल्स आर क्लोजर टू इच अदर हाँ ना नहीं क्लोजर टू इच अदर जदि मॉलिक्यूल गुड़ा का परस्पर को क्लोजर है गले आमे कहि परिबा कांटेक्ट बिटवीन देम कांटेक्ट बिटवीन देम इंक्रीजेस जदि कांटेक्ट बढ़ी गला ताहले आमे कहि परिबा कि वैन डर वाल्स फोर्स इंक्रीजेस हबो जदि मु ए जिनसटा कहि परिली ताहले एठु मु डायरेक्ट कहि परिबी कि जे एट हाई प्रेशर लंडन फोर्स इज हाई ए जिनसटा काहा पाई ट्रू ना फॉर गैसेस किछि केस रे लिक्विड पे किंतु सॉलिड गुडा करे तो से माने सबु बेले कोन हे कि थांती पूरा क्लोज पैकिंग हे थांती तांका भीतर आ जागा न थाए तन करी सॉलिड रे प्रेशर अप्लाई करले सॉलिड टा भांगी जाए हन ना कमे से कंप्रेस हे परिवनि से इनकंप्रेसिबल एति कि थिला छटा थिला तमर फैक्टर एति कि फैक्टर परे गोटे सिक्वेन्स आमको लिखिबार अच्छे जो चारिटा पढ़िले मॉलिक्यूलर फोर्सेस तांक भीतर सिक्वेन्सटा कौन हे सिक्वेन्सटा कौन हम द ऑर्डर ऑफ फोर्सेस द ऑर्डर ऑफ फोर्सेस इज कौन हो सभा फास्ट थिला कौन मुझे डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शनटा सबुठू स्ट्रंग थाए डाइपोल डाइपोल टा सबुठू स्ट्रंगेस्ट तापर किए तुमर अच्छी डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल एपटे डाइपोल थिबो एपटे इंड्यूस करुथिबो हला
आ सभा लास्ट रे कौन थिबो ना इंड्यूस्ड डाइपोल ओके जदि फोर्स अनुसार यांकु लेखिबो ताहले एटा कहिबी एटा को आमे कहंती किसम फोर्स हबो एटा को आमे कहंती डी बाय फोर्स एटा को आमे कहंती लंडन फोर्स और भांडरवाल्स फोर्स हाना नहीं हला एतिके हला ऑर्डर फोर्स रा ऑर्डर बुडा कय पर्यंत जा पढिलो ओके तो एतिके पाठ देखि दियो एतिके परे आमे जिबा हाइड्रोजन बॉन्डिंग को तापरे जिबा मेटालिक बॉन्डिंग सेतिके रे चैप्टर तमरा शेष हम आ गोटे छोटिया चैप्टर से बाकी रहिबो ओके थैंक यू ऑल।